तो ये 32 इंच का एलईडी है और बैकलाइटें चल रही है, दिख रहा है यहाँ पे, और पिक्चर भी चल रही है इस पर। मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये देखिए, कस्टमर ऐसे चेक करके लेके आया था अखबार वगैरह लगा के। ये देखिए पिक्चर आ रही है, बिल्कुल क्लियर है, पिक्चर सही है, पिक्चर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब समस्या जो है ये यहाँ पे है, ये स्पीकर आवाज़ आ रही होगी आपको, किट किट की आवाज़ आ रही होगी। ये देखिए, दूसरा स्पीकर में चेक करा देता हूँ। यहाँ पे देखिए, दोस्तों ये जो किट किट की आवाज़ आ रही है ये दोनों स्पीकर से आ रही है, और इसमें यह प्रॉब्लम है कि इसका साउंड नहीं आ रहा है। अब ये किट किट की आवाज़ आ रही है, कैसे ठीक होगी और इसकी क्या वजह है, क्या प्रॉब्लम है? क्या स्पीकर ख़राब है, या कार्ड में प्रॉब्लम है, या रिसीवर में प्रॉब्लम है, सेट टॉप बॉक्स में? ये सारी जानकारी मैं आपको दूंगा। आप प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए, और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों मैं आपसे यही चीज़ मांगता हूँ हमेशा, और आप कोऑपरेट भी करते हो आप मुझे, उसके लिए धन्यवाद आपको। और अब दोस्तों इसमें जो समस्या है, ये किट किट के साउंड आ रहा है। तो दोस्तों ये वाली जो आईसी दिख रही है आपको, ये इसकी मेन साउंड आईसी है। अभी ये बंद हो गया है और देखते हैं किस वजह से बंद हुआ है। तो ये साउंड आईसी है, ये ख़राब हो सकती है, इस वजह से भी हो सकता है। और इस साउंड आईसी को वोल्टेज प्रॉपर नहीं मिल रहे हो, फिल्ट्रेशन सही नहीं हो रहा हो इन कैपेसिटरों से, तो भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। एसएमपीएस वोल्टेज पूरे नहीं बना रहा हो, एसएमपीएस ड्राइवर ये एसएमपीएस है, और ये इसका सर्किट बोर्ड है। इधर ये इन्वर्टर की कोयल आ गई, ये इन्वर्टर है, ये मेन फिल्टर हो गया, ये एलवीडीएस केबल, ये मेन आईसी। तो अब इन आवाज़ नहीं आने का प्रॉब्लम किसी में भी हो सकता है, चाहे इसमें से वोल्टेज गड़बड़ हो तो नहीं आए, मेन आईसी प्रॉब्लम हो तो आवाज़ ऐसी करके आती है, फिल्टर वगैरह ख़राब हो, करंट फिल्ट्रेशन सही नहीं हो रहा हो तो भी आवाज़ ऐसी आ सकती है। तो इसके लिए दोस्तों इसकी पूरी टेस्टिंग करेंगे अपन, आप वीडियो पूरा देखिए, और मैं आपको एक से एक सारी जानकारी दूंगा इसकी कि किस तरह ठीक होगा। चलिए दोस्तों चेक करते हैं। दोस्तों साउंड आईसी को चेंज करते हैं सबसे पहले, क्योंकि प्रॉब्लम इधर है तो इधर से ही शुरू करेंगे। ये फेस्ट लगा लिया मैंने इस पर। दोस्तों अभी मौसम थोड़ा ठंड का है, तो आईसी को निकालने में थोड़ा टाइम लगेगा, सोल्डर थोड़ा मेल्ट होने में टाइम लगता है, तो इसलिए फिर भी मैंने एसएमडी की जो वोल्टेज रेंज है 350, हीटिंग रेंज 350 कर रखी है हीटर को, और एयर है 2 नंबर पर। ये देखिए दोस्तों आईसी निकल गई है, और अभी यहाँ पे आईसी मेरे पास एक ये सेम कार्ड है, इसी मॉडल का है, इसकी निकाल के इसमें रख देंगे आईसी। देखिए इससे निकालना है, इसके अभी थोड़ा पेस्ट लगा देते हैं।
आईसी यहाँ से निकाली और यहाँ लगा दी। ये कार्ड वैसे ख़राब है, इससे काफ़ी सामान मैंने निकाल लिए थे, तो अब ये रिजेक्ट है। ये आईसी लग गई इसमें। और एक बार देख लेता हूँ कि कोई पिन आपस में टच तो नहीं हो रही है, चेक कर लेते हैं। क्लीन कर लेते हैं इसे। बिल्कुल क्लीन हो गया दोस्तों। अब उसे ऑन करते हैं, चला के देखते हैं। और यहाँ से कर लेते हैं इसे डायरेक्ट ही। और हुआ है दोस्तों। हॉर्लिक्स है तो मम्मी रोकेगी नहीं। आवाज़ दोस्तों क्लियर हो गई। ये है मेरी रिया, सबसे स्वीट, सबसे मासूम। दोस्तों आवाज़ बिल्कुल सही आ रही है, साफ आवाज़ आ रही है। पिक्चर तो आप देख ही चुके हो पहले, ये देखिए ये पिक्चर। और ये कंप्लीट सही हो गया और साउंड बिल्कुल साफ आ रहा है, क्लियर आ रहा है। दोस्तों जो भी प्रॉब्लम थी वो इस आईसी की थी। ये वाली आईसी खराब थी जो मैंने रिप्लेस कर दी यहाँ। और आवाज़ एकदम बिल्कुल साफ आवाज़ आ रही है, क्लियर। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम थी ये साउंड आईसी की थी, बाकी सारे सही है, मैंने चेक कर लिया था मीटर से। और प्रॉब्लम सिर्फ आईसी की थी, जो आईसी चेंज करते हैं आवाज़ साफ हो गई, क्लियर आ गई, आप देख रहे हैं। ओके दोस्तों, थैंक यू।